Hello dear students, good morning. How are you? I hope you are all fit and fine. So let's start our English class. So students, today's our topic is phonic sound of I. आज हमारा टॉपिक क्या है बेटा? phonic sound of I. तो I के जो वर्ड्स हैं वो मैं आपको रीड करके बताऊंगी. आज ओनली हम रीडिंग करेंगे, ठीक है? कि I के वर्ड कौन कौन से होते हैं जो आपकी बुक में है पेज नंबर 16 एंड 17 पर, तो मैं आपको रीड करके बताऊंगी ओनली. ओके, तो देखिए चैप्टर आपका 5 है, रीड एंड से अलाउड. तो इनको रीड करना है आपको, ठीक है? तो देखिए फर्स्ट में जो सर्किल बना हुआ है यहाँ पर आपको क्या फिल करना है. इसमें देखिए आई जी ब्लैंक है और आई जी है, तो यहाँ पर क्या कर दोगे पी, तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी पी आई जी पिग, आई आर एफ पिग, ठीक है? फिर नेक्स्ट देखिए पिक्चर भी है पी आई जी पिग. फिर नेक्स्ट क्या है एफ आई जी फिग, ठीक है? फिर क्या है डी आई जी डिग, है ना? आई साउंड वर्ड है ये, डी आई जी डिग, ठीक है? आई आ रहा है इसमें. फिर क्या है विग, डब्ल्यू आई जी विग, ठीक है? नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट सर्किल में आप क्या फिल करोगे, ब्लैंक है, फिर आई पी, तो यहाँ पे क्या फिल करोगे जेड, जेड आई पी जिप. जिप मीन्स क्या होता है, चेन होती है बेटा, जो आपकी ब्लेजर की होती है, कोट की, है ना, पेंट की भी होती है. तो देखिए अभी पिक्चर भी दी हुई है आपको, जेड आई पी जिप. फिर एल आई पी लिप, लिप एल आई पी लिप. लिप की स्पेलिंग मैंने आपको बताई हुई है. कौन सा साउंड है इसमें, आई साउंड, आई वोवल है ना. फिर डी आई पी डिप, ठीक है? फिर क्या है डिप मीन्स गहरा. फिर नेक्स्ट क्या एस एच आई पी शिप, शिप मीन्स जहाज, ठीक है? एस एच आई पी शिप. फिर नेक्स्ट देखिए थर्ड नंबर पर जो बॉक्स बना हुआ है, सॉरी सर्किल है, इसके अंदर देखिए आई एन ब्लैंक है, आई एन, तो यहाँ पर क्या फिल कर दोगे पी, पी आई एन पिन, ठीक है? पिन. इसका उच्चारण थोड़ा आपको आई नहीं आ रहा है, लेकिन बेटा ये आई साउंड वर्ड है, तो इनको मैं रीड करके बता रही हूँ आपको ओनली, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आई के वर्ड कौन कौन से होते हैं, किस टाइप के होते हैं, ठीक है? तो आई वोवल है इसमें ना, पी आई एन पिन, देखो पिन की पिक्चर भी दी हुई है आपको. फिर नेक्स्ट क्या है पिन के बाद में टिन, टी आई एन टिन. नेक्स्ट बी आई एन बिन. फिर विन, डब्ल्यू आई एन विन, विन मीन्स जीतना, बी आई एन बिन. डस्टबिन होता है आपका, तो क्या कचरा पत्र होता है ना, तो बिन होता है डी यू एस टी बी आई एन, डस्टबिन बोलते हैं उसको ना, लेकिन इसमें हम ओनली आई वर्ड पढ़ रहे हैं, तो बी आई एन बिन. ओके, फिर लास्ट वाला देखिए सर्किल में, देखिए क्या है ब्लैंक आई टी, तो यहाँ क्या लिखेंगे हम पी, पी आई टी पिट. नेक्स्ट में देखिए पिक्चर भी दी हुई है और ये साउंड भी, ये आपका ये वर्ड भी पी आई टी पिट. इसके बाद में क्या एच आई टी हिट, आई वोवल है इसमें भी. फिर एस आई टी सिट मीन्स बैठना, है ना, तो सिट एस आई टी सिट, आई है इसमें भी. फिर क्या है बी आई टी बिट, इसमें भी क्या है आई है. ओके, इतने तो रेडी करने आ गए आपको, क्लियर? अब पेज नंबर 17 पर आइए, स्क्रीन पर दिख रहे हैं आपको. इसमें क्या रीड मोर वर्ड्स टू लर्न, तो और वर्ड्स है जिनको भी हम करेंगे, रीड करेंगे. तो देखिए फर्स्ट रो में देखिए एच आई डी हिड, एल आई डी लिड, के आई डी किड, आई वर्ड है सब में, आई वोवल है सब में. फिर क्या है एम आई डी मिड, फिर बी आई डी बिड. ओके, नेक्स्ट में देखिए जे आई एम जिम, डी आई एम डिम, एच आई एम हिम, फिर आर आई एम रिम, और इसके बाद में लास्ट में क्या है शो में एस आई एम सिम, ठीक है? नेक्स्ट रो में देखिए बी आई एल एल बिल, फिर एच आई एल एल हिल. रीड कीजिए बेटा मेरे साथ साथ, एच आई एल एल हिल, आई साउंड आई वोवल है इसमें भी. फिर एम आई एल एल मिल, फिर पी आई एल एल पिल, और के आई एल एल किल. ओके, तो ये क्या हो गया आई वोवल क्या हो गए. फिर नेक्स्ट देखिए आर आई एन जी रिंग, आर आई एन जी रिंग. ओके, फिर इनके बाद में क्या के आई एन जी किंग, इसमें भी आई वोवल है. एस आई एन जी सिंग,
सारे, ठीक है। तो इसको आप खुद रीड करोगे, इसको अच्छे से रीड करना है आपको बेटा, बार बार आपको पता होना चाहिए कि ये आई वोवल वाले वर्ड्स हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज भी कंप्लीट करेंगे। ओके स्टूडेंट।